नमस्कार दोस्तों, पकवान गली में आपका स्वागत है। बात मुंबई की हो और बड़ा पाव का नाम ना आए, ऐसा हो ही नहीं सकता। तो मैं लेकर आया हूँ बड़ा पाव की रेसिपी, जो कि आप आसानी से घर पर बना सकते हैं। तो बड़ा पाव बनाने के लिए बेसन 2 कप लिए हैं। मेरे पास है हल्दी 1/4 चम्मच है, आधा चम्मच मेरे पास लाल मिर्च पाउडर है, स्वाद अनुसार नमक, 1/4 चम्मच खाने वाला सोडा, बेकिंग सोडा इस्तेमाल करें आप, करी पत्ता, अदरक लहसुन और मिर्च का पेस्ट है, नींबू है, आलू है मेरे पास और तलने के लिए तेल। सबसे ज़रूरी चीज़ है जो ये है पाव। अब हम तैयार करते हैं बैटर। तो इसके लिए ये सोडा, नमक, ये हल्दी और ये लाल मिर्च पाउडर, हम इसमें पानी डालेंगे और इसे अच्छी तरह मिला लेंगे। पानी ज़्यादा नहीं डालना है, बैटर हल्का सा मोटा होना चाहिए, ज़्यादा पतला बैटर ना करें। ये हमारा बैटर तैयार हो गया है। वड़ा का मसाला बनाने के लिए हमने मीडियम फ्लो पर पैन हीट कर लिया है, गरम कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे 1 चम्मच तेल, हम इसमें डालेंगे हल्दी, अब हम डालेंगे इसमें करी पत्ता, थोड़ी सी मिर्च, अदरक लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट और हम इसे फ्राई करेंगे। इस मसाले में आप आलू मैश करके डालें, हाथ से मैश करें और इसे बढ़िया तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। अब हम जो हमारा मसाला तैयार हो गया है, हम उसमें नमक डालेंगे। हमारा जो वड़ा पाव का मसाला है वो तैयार हो गया है और मैं हल्का सा इसमें लूँगा तेल, जो गरम तेल है, और ये राई मैंने इसमें डाल दिया और ये मेरे पास धनिया पत्ती है और हाँ, नींबू बहुत ज़रूरी है इसके टेस्ट को बढ़िया बनाने के लिए। और इस मसाले को मिक्स कर लें आप। ये जो हमारा बैटर है इसमें डिप करें और ये छोड़ दें। ये हमारे बड़े जो हैं, हम इन्हें हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक हम इन्हें फ्राई करेंगे। बड़े तैयार हो गए हैं, आप इन्हें निकाल लीजिए। ये बूंदी जो बेसन की हैं बच गई, हमने इसे निकाल लिया है और हम इसमें डाल देंगे ये जो हमारा लाल मिर्च पाउडर है और इसे आप बढ़िया से क्रश कर दीजिए। हमारे बड़े तैयार हो गए हैं। ये हम पाव लेंगे, सॉफ्ट पाव, और इस पे जो चटनी तैयार करी हमने ये, और एक चटनी हमने जो पहले तैयार करी है जो कि स्पेशली वड़ा पाव के लिए बनती है, और हम इसमें रखेंगे ये वड़ा। मेरे बड़े पाव तो तैयार हो गए, तो आप देर क्यों कर रहे हैं? ये वीडियो देखिए और ख़ुद बनाइए घर पर और फिर मुझे बताइएगा कि आपके बड़े पाव बने कैसे हैं। फिलहाल और भी मज़ेदार वीडियो रेसिपी देखने के लिए लॉग ऑन करें www.pakwangali.in पर, और हाँ, हमें फेसबुक पर लाइक करना और ट्विटर पर फॉलो करना तो बिल्कुल भी ना भूलें।